हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं अनबॉक्सिंग ऑफ फ़ारेनहाइट वेफेयर सनग्लास, जो कि पोलराइज्ड है, जो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं बॉक्स कंटेंट्स क्या हैं। ये देखिए, ये फ़ारेनहाइट का बॉक्स है, जो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है। इसका FA फ़ारेनहाइट का जो लोगो है वो भी है इसके ज़िप पर। इसका माइक्रोफाइबर क्लॉथ, देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। जो पोलराइज्ड है, इसके आप टेम्पल्स पर भी देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हम इसका पोलराइज टेस्ट भी आपको दिखा देते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। थोड़ा सा इसमें फिंगरप्रिंट्स लगे हुए हैं, उसको हम क्लीन करके देखते हैं। ये देखिए, क्लीन हो गया, तो ये बिल्कुल ही ब्रांड न्यू कंडीशन में है अंदर से। जो है फ़ारेनहाइट का लोगो भी है इसके ग्लास के ऊपर। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मैं इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से बाय कर सकते हैं। ये फ्लिपकार्ट पे पड़ा है और बहुत ही अच्छी प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगा। ये 650 और 700 के बीच में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।